Good afternoon, friends. I hope you all are well at your home. Today I am going to explain chapter 6 from their book, The Footprints Without Feet. The Making of a Scientist. The Making of a Scientist is written by Robert W. Peterson was an American newspaper writer. In this chapter, the author is talking about Richard Bright is a biologist. In this story, he tells us how did he work for his to get a award, how did he started his work, and how did he convert his interest in biology, and what are the qualities of making of a scientist, what are the essentials to making of a scientist, and who is responsible to make him a great scientist, to make Richard Bright a great scientist. This is the story of a young and bright scientist named Richard H. Bright. He grew up in north of Reading, Pennsylvania, and at the age of 24, he excited the scientific world with the theory of cell. As a child, he collected the rocks, fossils, and coins. Richard Bright has received the Searle Scholar Award and the Searing Crow Award for the biochemistry and molecular biology. And it was his fascination for the butterflies that opened the world of science to him. At the age of 22, a former scout of the year excited the scientific world with a new theory. Scout was a member of an organization. Excited means ascetic, means to arouse. Scientific world means the world that is related to science. With a new theory on how cells grow. Cells is the minute part of the living matter. Minute living matter. So, the cell of the sentiment, what a whole minute, what a sub-se chota the living matter, that is the cell. Can there wasn't much I could do there, he said. I couldn't play football or basketball with the team of one. And what there was one thing I could do, collect things. When जो bright है जब north of Reading से वापस आए थे NC लगे से तो इन्होंने क्या बोला था कि मेरा जो काम था there was
things collection करने में था. So he did and did he have a beginning in the kindergarten. Kindergarten होता है कि school school of children, छोटे-छोटे बच्चों का जो school होता है, nursery school जो होता है, वो में जो school में beginning in the kindergarten, a bright collected butterflies with the same determination that he has marked all his activities. बचपन से लेके ही जो जो है डरने पूरे determination के साथ डिटर्मिनेशन मतलब थे फेमनेस ऑफ पर्पस मीन पूरे डिटर्मिनेशन के साथ उन्होंने अपना जो काम किया था अपनी एक्टिविटीज मीन कलेक्टिंग ऑफ द बटरफ्लाई उन्होंने पूरे डिटर्मिनेशन के साथ की थी. ही आल्सो कलेक्टेड रॉक्स फॉसिल्स एंड द कॉइंस मीन बटरफ्लाइज को कलेक्ट करते करते साथ में और क्या कलेक्ट करते थे रॉक्स फॉसिल्स एंड द कॉइंस ये वाली थिंग जो उनके साथ थे कलेक्ट करते थे. ही बिकेम एन ईगर एस्ट्रोनॉमर रिचार्ड जो है रिचार्ड ब्राइट
उनकी पूरी लाइफ सारी जिंदगी उनकी मदर की जो सारी जिंदगी उनका बेटा ही है, ठीक है। इसीलिए वेन रिची वाज इन थर्ड ग्रेड, मीन जब वो थर्ड ग्रेड में थे, रिचार्ड जब थर्ड ग्रेड में थे, उनके फादर की डेथ हो गई थी, तो आफ्टर दैट यानी उनके मदर के लिए सब कुछ उनका बेटा ही था, इसीलिए अपने बेटे के लिए उन्होंने बहुत कुछ किया, बहुत ज़्यादा एफर्ट्स किए थे। शी एंड हर सन स्पेंड ऑलमोस्ट एवरी इवनिंग एट द डाइनिंग रूम टेबल। दोनों मदर एंड सन जो थे अपना डाइनिंग इवनिंग टाइम जो था डाइनिंग टेबल पे स्पेंड करते थे। इफ ही डिड नॉट हैव थिंग्स टू डू आई वुड वर्क फॉर हिम, उनकी मदर कहती है कि जैसे ही उनके पास कोई काम नहीं होता था तो मैं उनके लिए कोई वर्क फाइंड आउट करके लेके आती थी, नॉट फिजिकल वर्क, फिजिकल मीन्स रिलेटेड टू बॉडी, उनको सिर्फ फिजिकल वर्क ही नहीं मैं प्रोवाइड करवाती थी, बट लर्निंग थिंग्स क्या काम देती थी उनको, लर्निंग थिंग्स देती थी, लर्निंग का काम उनकी मदर उनको देती थी। His mother said, he liked it and he wanted to learn. वो इस लर्निंग को लाइक भी करता था एंड वो लर्न करना भी चाहता था। And learn he did. जो भी करता था उसको लर्न भी करता था, he earned top grades in school. मीन जब स्कूल में वो था हाईएस्ट ग्रेड में, फर्स्ट ग्रेड वगैरह जो टॉप ग्रेड होती थी वो टॉप ग्रेड में ही रहता था, फर्स्ट ग्रेड सेकेंड ग्रेड थर्ड ग्रेड में टॉप ग्रेड में वो रहता था। और एवरी डे थिंग्स ही वॉज जस्ट लाइक एवरी अदर किड, जैसे दूसरे बच्चे करते थे ऐसे मेरा बच्चा काम करता था। हिज मदर सेड बाय द टाइम ही वॉज इन सेकेंड ग्रेड ब्राइट कलेक्टेड ऑल 25 स्पीसीज ऑफ बटरफ्लाई फाउंड अराउंड हिज होम टाउन। जब वो सेकेंड ग्रेड में थे, जब सेकेंड क्लास में वो पढ़ते थे, ब्राइट ने कितनी बटरफ्लाई सेलेक्ट की थी, 25 स्पीसीज, स्पीसीज मीन्स काइंड्स। जब वो सेकेंड ग्रेड में थे उन्होंने 25 काइंड्स ऑफ बटरफ्लाई जो कलेक्ट की थी। हियर इज द लिस्ट ऑफ बटरफ्लाइज, ग्रासमर, विंग्ड बटरफ्लाइज, स्पीसीज एंड सब स्पीसीज उन्होंने कलेक्ट की थी बच्चे। ग्रासमर विंग्ड बटरफ्लाइज व्हाइट फ्रॉम हेयर स्टिक अकेडियन, हेयर स्टिक ब्रॉन्स कॉपर बॉग कॉपर पर्पलिश कॉपर पर्पलिश होता है पर्पल कलर की जो ईस्टर्न पेयर ब्लू मलिसा ब्लू सिल्वरी ब्लू स्नाउन बटरफ्लाई वुड निम्स एंड स्ट्राइप एंड आई ब्राउन वुड नाइट मनाक्स मनास्ट और मिल्कवीड व्हाइट एंड सल्फरस ओलंपिया क्लाउडलेस सल्फर यूरोपियन कैबेज दीज काइंड्स ऑफ बटरफ्लाई जो हमने कलेक्ट की स्पेसीज एंड सब स्पेसीज ऑफ बटरफ्लाईज हियर बीन कलेक्टेड। नेक्स्ट वन That probably would have been the end of my butterfly collectings. Probably means near about to mean perhaps शायद उनका जो काम था जो butterfly collecting का खत्म हो चुका था। But then my mother got me children's book called the Travels of Monarch 10. कौन सी बुक उनकी मदर ने उनको लेके दी थी? Travels of Monarch 10. उनकी मदर ने उनके लिए एक बुक दी, चिल्ड्रन बुक दी, जो थी ट्रेवल्स ऑफ मनार्च 10। दैट बुक विच टोल्ड हाउ मनार्च बटरफ्लाइज माइग्रेट टू सेंट्रल अमेरिका ओपन द वर्ल्ड ऑफ साइंस टू ईगर यंग कलेक्टर। मनार्च होता है एक बटरफ्लाई स्पेसीज होती है, ठीक है। माइग्रेट होता है मूव फ्रॉम प्लेस टू प्लेस एंड कलेक्टर मींस पर्सन हु कलेक्ट्स थिंग्स। मीन्स ये वाली बुक थी ट्रेवल्स ऑफ द मनार्च 10। इस बुक ने इसके लिए क्या किया, इस बुक में क्या लिखा हुआ था कि हाउ मनार्च जो मनार्च बटरफ्लाइज हैं कैसे माइग्रेट मीन्स मूव फ्रॉम प्लेस टू प्लेस टू सेंट्रल अमेरिका, कैसे सेंट्रल अमेरिका में मूव करते हैं अपनी जगह से एंड ओपन द वर्ल्ड टू ईगर जंग कलेक्टर। मीन जैसे ये बुक उसने पढ़ी उनको क्यूरियोसिटी और भी ज़्यादा क्यूरियोसिटी हो गई कि उन्होंने जानना है कि कैसे ये बटरफ्लाइज हैं प्लेस टू प्लेस मूव करते हैं। At the end of the book, the readers were invited to help study butterfly migrations. Migration means change the place. They were asked to tag butterflies for research by Dr. Frederick Urquhart of University of Toronto, Canada. A bride's mother wrote to Dr. Urquhart, and soon a bride was attaching light adhesive which is sticky tags to the wings of the monarchs. Anyone who found the tag butterfly was asked to send the tag to Dr. Arkansas.
बटरफ्लाइज के विंग्स के ऊपर अपनी टैग लगाती है, ठीक है। ये टैग लगाने से मुझे आइडेंटिफिकेशन हो जाती थी कि ये वाली जो बटरफ्लाई किसको देनी है, The butterfly collecting season around breeding lasts 6 weeks in late summer. जो collecting of the butterflies है जे पूरे 6 weeks तक चलता है, ठीक है। If you are going to chase them, chase means follow. Follow them one by one. You won't catch very many. अगर आप means है कि एक butterfly के पीछे भागेंगे ना, उसको collect करने के लिए तो butterfly के पीछे करेंगे, तो आप उसको नहीं collect कर सकते, आप ज़्यादा butterflies नहीं which he showed under a microscope.
इसने जिसको उसने माइक्रोस्कोप के अंडर दिखाना था एंड ही रियलाइज्ड द विनर हैड ट्राइड टू डू रियल एक्सपेरिमेंट्स. ठीक है, जो विनर था उसमें जो जिस कॉम्पिटिशन में उसने पार्टिसिपेट किया था उसमें उसी में जो विनर था विनर ने क्या किया था उसने रियल एक्सपेरिमेंट्स किए थे एंड नॉट सिंपली मेक अ नीड डिस्प्ले. उनका जो नीड होता है क्लीन के डिस्प्ले होता है ये शो होता है उनका जो मेरे वो नीड तो नहीं था जो डिस्प्ले किया था उन्होंने रियल लाइफ के ऊपर एक्सपेरिमेंट किए थे. ठीक है, ऑलरेडी द कॉम्पिटिटिव स्पेस दैट ड्राइव शर्ट ड्राइव वॉज अपियरिंग आई नो दैट फॉर द नेक्स्ट ईयर्स फेयर आई वुड हैव टू डू द रियल एक्सपेरिमेंट. देखो उसने डिसाइड कर लिया कि फेलियर इज द की टू सक्सेस. फर्स्ट में वो हार गया कोई बात नहीं. अब उसने क्या डिसाइड किया कि मैं जो नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट जो है जो नेक्स्ट जो फेयर है उसको मैं जरूर जीतूँ. आई वुड हैव टू डू अ रियल एक्सपेरिमेंट. मैं क्या करूँ, मैं कोई रियल एक्सपेरिमेंट करूँगी सेट द सब्जेक्ट आई नो मोस्ट अबाउट ऑल द इंसेक्ट वर्क आई हैड बीन डूइंग इन द पास्ट एवर. मीन बचपन से देखो सेकेंड ग्रेड में था जब उसने बटरफ्लाइज कलेक्ट किए तो जो माइन्यूट जो इंसेक्ट्स हैं उनके ऊपर जो स्टडी कर रहा था कि मैं सेवन ईयर से इनके ऊपर काम कर रहा हूँ तो मैं ऐसे वाले काम कर चुका हूँ जो मैं बहुत सालों से कर रहा हूँ जिनके ऊपर मेरी एक अच्छी ग्रेड बन चुकी है मेरी एक अच्छी पकड़ बन चुकी है मैंने वो काम सेलेक्ट करना और रियल लाइफ एक्सपेरिमेंट ही मैंने करना है. सो ही रोड टू डॉक्टर फॉर द आइडियाज एंड बैक एंड स्टैक ऑफ सजेशन फॉर एक्सपेरिमेंट. ठीक है, तो फिर बाद में उसने अपनी स्टैक और करके मैंने बहुत से सजेशन उनके जो टीचर ने उसको दी those kept a bright busy all through high school and led to prize projects in the country and international science. After that उसने पूरी लाइफ का ब्राइट जो थे वो बिजी हो गए स्कूल के कॉम्पिटिशन्स में टू लेड द प्राइज प्रोजेक्ट्स एंड आफ्टर दैट इंटरनेशनल साइंस फेयर में उन्होंने क्या पार्टिसिपेट करने के लिए अपना ऑप्शन शुरू कर दिए. फॉर हिज एट्थ ग्रेड प्रोजेक्ट अ ब्राइट ट्राइड टू फाइंड द कॉज ऑफ वायरल डिजीज दैट किल्स द नियरली ऑल द मोनार्चस caterpillar every few years and O'Brien thought the disease might be carried by the beetle. Beetle होते हैं एक small insects होते हैं कि तो एक insect के द्वारा जो है seed फैलती है and he tried to resist caterpillars and the presence of the beetles. ठीक है, insects ये small insects की presence के बीच में उसने caterpillar के ऊपर study शुरू की. I did not get any real result. He said इसमें भी उसको कोई real result नहीं मिला. But I went ahead and showed that I had tried the experiment. This time I won. Next उसने सोचा कि मैंने जो एक्सपेरिमेंट करना है पक्का मैं इस एक्सपेरिमेंट में जीतूंगा. नेक्स्ट क्या वो जीतता है एक्सपेरिमेंट, कब वो एक्सपेरिमेंट को जीतता है, कब उनको सक्सेस मिलती है लाइफ में, वी विल लर्न इन आवर नेक्स्ट क्लास. ओके बेटे, थैंक्स, हैव अ नाइस डे. आई होप यू मस्ट अंडरस्टैंड.